हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम अपने ग्रो बैग में लगाने वाले हैं मटर के पौधे। तो ये मैंने मटर के दाने सेलेक्ट कर लिए थे। जो हम मार्केट से मटर लाए थे उसी में से कुछ मटर के दाने हमारे पके हुए निकल आए थे। उन्हीं को मैंने इस ग्रो बैग में लगाने के लिए सेलेक्ट कर लिया था। तो इस ग्रो बैग में मैंने कंपोस्ट और मिट्टी बराबर मात्रा में डाल के थोड़ा सा पानी डाला हुआ है, ताकि ये जो बीज हम लगाएं वो अपनी जगह पे सेट रहें। और बीज लगाने के तुरंत बाद हम जब पानी देते हैं वो भी हम ना देना पड़े और बीज हमारे अपनी जगह पे सेट रहें। हम जब बाद में पानी देते हैं तो बीज इधर-उधर हिल जाते हैं, तो इसे ग्रो होने में थोड़ी-सी दिक्कत होती है। तो बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाएँगे। अब 3-4 दिन बाद हम इसमें पानी डालेंगे